जय जय राम। जय सिया राम प्रभु जय सिया राम, जय सिया राम प्रभु जय सिया राम। किन्हि निमंजनु तीरथ राजा, नाई मुनय सिर सहित समाजा। ऋषि आयसु अशिष सिर राखी, करि दंडवत बिन्ह बहु भांसी। सिया राम। प्रातः काल भरत जी ने तीरथ राज में स्नान किया और समाज सहित मुनि को सिर नवाकर ऋषि जी की आज्ञा तथा आशीर्वाद को सिर चढ़ाकर दंडवत करके बहुत विनती की। सिया राम। पथ कसी कति गुसल सात सब लिन है, चले चित्रकूट ही चितु दिन है। राम सखा कर दीन है लागू, चलत देह धरि जनु अनुरागु। सिया राम। तदंतर रास्ते की पहचान रखने वाले लोगों के साथ सब लोगों के लिए हुए भरत जी चित्रकूट में चित लगाए चले। कहाँ लगाए चले? चित्रकूट में चित लगाए चले। सिया राम। भरत जी सखा राम सखा गुह के हाथ में हाथ दिए हुए ऐसे जा रहे हैं मानो साक्षात प्रेम ही शरीर धारण किए जा रहा हो। कैसे जा रहे हैं? मानो शरीर धारण जो प्रेम जा रहे। सिया राम। नहीं पद त्राण शीस नहीं छाया, पे मुने मुबर्त धर्म अमाया। लखन राम सिय पंत कहानी, पोचत सकई कैद मुदबानी। सिया राम। न तो उनके पैरों में जूते हैं और न सिर पर छाया है। उनका प्रेम नियम व्रत और धर्म निष्ठ सच्चा है। वे सखा निषाद जी से श्री लक्ष्मण जी, श्री रामचंद्र जी और श्री सीता जी के रास्ते की बातें पूछते हुए और कोमलवाणी से कहते हैं सिया राम। और वह कोमलवाणी से कहता, निषाद कहता सिया राम। राम बास तल विपट बिलो के, उर अनुराग रहत नहीं रोके। देखी दशासुर बरसहि फूला, भई मुर्द महिम मंगल मूला। सिया राम। श्री रामचंद्र जी के ठहरने की जगहों और वृक्षों को देखकर उनके हृदय में प्रेम नहीं रुकता। भरत जी की यह दशा देखकर देवता फूल बरसाने लगे, पृथ्वी कोमल हो गई और मार्ग मंगल के मूल हो गए। सिया राम। देखिए जाई छाया जलद, सुखद भय बरबात। तस मंगु भयउ न राम कह, जस भरत ही जात। सिया जय राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय राम जय जय राम। सिया राम। बादल छाया किए जा रहे हैं, सुख देने वाली सुंदर हवा बह रही है। भरत जी के जाते समय मार्ग ऐसा सुखदायक हुआ वैसा श्री रामचंद्र जी को भी नहीं हुआ था। सिया राम। मार्ग कैसा हो गया? सुखदायक हो गया। जड़ चेतन मग जीव घनेरे, जे चितई प्रभु जिन प्रभु हेरे। ते सब भय परम पद भोगु, जोगु भरत दरस में टा भव रोगु। सिया राम। सिया राम। रास्ते में असंख्य जड़ चेतन जीव थे। उनमें से जिनको प्रभु श्री रामचंद्र जी ने देखा अथवा जिन्होंने प्रभु श्री रामचंद्र जी को देखा, वे सब उस समय परम पद के अधिकारी हो गए। परंतु अब भरत जी के दर्शन ने तो उनका भव रूपी रोग मिटा दिया। श्री रामचंद्र जी के दर्शन से तो वे परम पद के अधिकारी हुए थे, परंतु भरत जी के दर्शन से उन्हें वह परम पद प्राप्त हो गया। सिया राम। यह बड़ी बात भरत कही जानी, सुमरि जिन है राम मन माही। बारक राम कहत जग जीऊँ, ओत तरण तारण नरते हूँ। सिया राम। भरत राम प्रिय पुनि लघु भ्राता, कसन होई मंगु मंगल दाता। सिद्धु नाग मुनि भरस कहीं, भरत ही निरखि हरस ही अलई। सिया राम। फिर भरत जी तो श्री रामचंद्र जी के प्यारे तथा उनके छोटे भाई ठहरे, तब भला उनके लिए मार्ग मंगल सुखदायक कैसे ना हो। सिद्धु साधु और श्रेष्ठ मुनि ऐसा कह रहे हैं और भरत जी को देखकर हर्ष लाभ करते हैं। सिया राम। देखि प्रभाव सुरेश ही सोचू, जगु बल बल ही मोच पोचु कह पोचू। सुर गुर सन कहूँ करे प्रभु सोई, राम ही भरत ही भेंट न होई। सिया राम। भरत जी के इस प्रेम के प्रभाव को देखकर देवराज इंद्र को सोच हो गया, संसार भले के लिए भला और बुरे के लिए बुरा है।
उसने गुरु बृहस्पति जी से कहा, हे प्रभु वही उपाय कीजिए जिससे श्री रामचंद्र जी और भरत जी की भेंट ही न हो। सिया राम। राम संकोची प्रेम बस भरत समय पे पयोती, बनी बात बेगरन चहित करिय जतनु छलु सोती। सिया बज राम जय जय राम। सिया राम। बचन सुनत गुरु मुस्काने। सिया राम। श्री रामचंद्र जी संकोची और प्रेम के वश हैं, और भरत जी प्रेम के समुद्र है। बनी बनाई बात बिगड़ना चाहती है, इसलिए कुछ छल ढूंढ कर उसका उपाय कीजिए। सिया राम। बचन सुनत सुर गुरु मुस्काने, सहस नयन बिनु लोचन जाने। मायापति सेवक सन माया, करई न उल्टी परई सुराया। सिया राम। इंद्र के वचन सुनते ही देवराज बृहस्पति जी मुस्कुराए। उन्होंने 1000 नेत्र वाले इंद्र को नेत्रों से रहित मूर्ख समझा और कहा, हे देवराज इंद्र, माया के स्वामी श्री रामचंद्र जी के सेवक के साथ कोई माया करता है तो वह उल्टा अपने ही ऊपर आ पड़ती है। सिया राम। तब किचुकीन राम रुक जानी, अब कुचाली करही हो रानी। सुनो सुरेश रघुनाथ सुभाओ, निज अपराध रिसाई न काहू। सिया राम। उस समय पिछली बार तो श्री रामचंद्र जी का रुख जानकर कुछ किया था, परंतु इस समय कुचाल करने से हानि ही होगी। हे देवराज, श्री रघुनाथ जी का स्वभाव सुनो, वे अपने प्रति किए हुए अपराध से कभी रुष्ट नहीं होते। सिया राम। जो जो अपराध भरत कर करही, राम रोष पावक सो जरही। लोकहु वेद विदित इतिहासा, यह महिमा जानहि दुर्वासा। सिया राम। पर जो कोई उनके भक्त का अपराध करता है, जो कोई उनके भक्त का अपराध करता है, वह श्री राम जी की क्रोधना अग्नि में जल जाता है। लोक और वे दोनों में इतिहास प्रसिद्ध है। इस महिमा को दुर्वासा जी जानते हैं। श्री राम। भरत सरिस को राम स्नेही, जगु जप राम राम जप जी ही। सिया राम। सारा जगत श्री राम जी को जपता है। वे श्री राम जी जिनको जपते हैं, उन भरत जी के समान श्री रामचंद्र जी का प्रेमी कौन होगा, कौन होगा। सिया राम। मन हुन आन्ही अमरपति, रघुवर भगत अकाजू। अज सुलोक पर लोक दुख, दिन दिन शोक समाज। सिया बज राम जय जय राम। सिया राम। हे देवराज इंद्र। सिया राम। हे देवराज, रघुकुल श्रेष्ठ श्री राम जी के भक्तों का काम बिगाड़ने की बात मन में भी न लाइए। ऐसा करने से लोक में अपयश और परलोक में दुख होगा, और शोक का समान दिनों दिन बढ़ता ही चला जाएगा। श्री राम। सुनो सुरेश उपदेश हमारा, रामो ही सेवक परम प्यारा। मानत सुख सेवक सेवकाई, सेवक बैरु बैरु अधिकाई। सिया राम। हे देवराज, हमारा उपदेश सुनो। श्री राम जी को अपना सेवक परम प्रिय है। वे अपने सेवक की सेवा से सुख मानते हैं, और सेवक के साथ बैर करने से बड़ा भारी बैर मानते हैं। सिया राम। यद्यपि सम नहीं राम न रोसु, गहे न पाप पुण्य न दोषु। कर्म प्रदान विश्व करी राखा, जो जस करई सो तस फल चाखा। सिया राम। यद्यपि वे सम हैं, उनमें न राग है न रोष है, और न वे किसी का पाप पुण्य और गुण दोष ही ग्रहण करते हैं। उन्होंने विश्व में कर्म को ही प्रधान रखा है। जो जैसा करता है वह वैसा ही फल भोगता है। सिया राम। तदपि करई सम विषम बिहारा, भगत अभक्त हृदय अनुसारा। अगुण अनेल अलेप अमान एक रस, राम सगुण भय भक्त प्रेम बस। सिया राम। तथापि वे भक्त और अभक्त के हृदय के अनुसार सम और विषम विहार करते हैं। भक्त को प्रेम से गले लगा लेते हैं, और अभक्त को मार कर तार देते हैं। गुण रहित निर्लेप मान रहित और सदा एक रस भगवान श्री राम जी के भक्त के प्रेम वसी सगुण है। सिया राम। राम सदा सेवक रुचि राखी, वेद पुराण साधु सुर साकी। असजिय जानि तजहु कुटिलाई, करहु भरत पद प्रीति सुहाई। सिया राम। श्री राम जी सदा अपने सेवकों
की रुचि रखते आए हैं। वेद पुराण साधु और देवता इसके साक्षी हैं। ऐसा हृदय में जानकर कुटिलता छोड़ दो और भरत जी के चरणों में सुंदर प्रीति करो। सिया राम। राम भक्त पर हित निरत, दुख पर दुखी दुखी दयाल, भगत शिरोमणि भरत ते, जनि डर पहुँ सुर पाल। सिया बज राम जय जय राम, मेरे मरमो राम जय जय राम। सिया राम। हे देवराज इंद्र, श्री रामचंद्र जी के भक्त सदा दूसरों के हित में लगे रहते हैं। वे दूसरों के दुख से दुखी और दयालु होते हैं। फिर भरत जी तो भक्तों के शिरोमणि हैं, उनसे बिल्कुल न डरो। सिया राम। सत्य संद प्रभु सुर हितकारी, भरत राम आयस अनुसारी, स्वारथ विबस विकल तुम हो, भरत दोष नहीं रावण मोह। सिया राम। प्रभु श्री रामचंद्र जी सत्य प्रतिज्ञ और देवताओं के हित करने वाले हैं और भरत जी श्री राम जी की आज्ञा के अनुसार चलने वाले हैं। तुम व्यर्थी स्वार्थ के विशेष वश होकर व्याकुल हो रहे हो, इसमें भरत जी का कोई दोष नहीं, तुम्हारा ही मोह है। सिया राम। सुनी सुर बर सुर गुरु पर बानी, बापर मोद मन मिटी गलानी, बरसे पर सुन हरस सुर राहु, लगे सराहन भरत सुबाहु। सिया राम। देव गुरु बृहस्पति जी की श्रेष्ठ वाणी सुनकर इंद्र के मन में बड़ा आनंद हुआ और उनकी चिंता मिट गई। तब हर्षित होकर देवराज फूल बरसाकर भरत जी के भाव की सराहना करने लगे। सिया राम। हे विधि भरत चले मग जाई, दशा देखी मुनि सिद्ध सिहाई, जब ही राम गहे ले ही सासा, उमगत पे मनहु चहु पासा। सिया राम। इस प्रकार भरत जी मार्ग में चले जा रहे हैं। उनकी दशा देखकर मुनि और सिद्ध लोग भी सिहाते हैं। भरत जी जब ही राम कहकर लंबी सांस लेते, तब मानो चारों ओर प्रेम उमड़ पड़ता है। सिया राम। धर वही बचन सुनी कुलिस पसाना, पुरजन प्रेम न जाई बकाना, बीच बास करे जम नहीं आए, नर की नीरु लोचन जल जाए। सिया राम। उनके प्रेम और दीनता से पूर्ण वचनों को सुनकर वज्र और पत्थर भी पिघल जाते हैं। अयोध्या वासियों का प्रेम कहते नहीं बनता। बीच में निवास करके भरत जी यमुना जी के तट पर आए। यमुना जी का जल देखकर उनके नेत्रों में जल भराया। प्रभु जल भराया। सिया राम। रघुबर बरन बिलो की वर, बारी समेत समाज होत मगन, बारित बिरह चढ़े विवेक जमा जहाज। सिया बज राम जय जय राम। सिया राम। श्री रघुनाथ जी के श्याम रंग का सुंदर जल देखकर सारे समाज सहित भरत जी श्री राम जी के विरह रूपी समुद्र में डूबते डूबते विवेक रूपी जहाज पर चढ़ गए। सिया राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। सिया राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम।